शुक्रिया जी। मैं बताना चाहूँगा कि मेरी मिसेज़ जो हैं वो नेक पेन में सेवरल ईयर से सफ़र कर रही थी। तो हमें डॉक्टर हिबा का पता चला कि यहाँ सिटी हाउसिंग हॉस्पिटल में प्रैक्टिस कर रही हैं, तो इन्होंने कायरो सेशन किया है और जस्ट इन वन कायरो सेशन इनको पेन से रिलीफ मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ गॉड अलमाइटी अल्लाह। तो हम आपका भी बहुत शुक्रगुज़ार हैं डॉक्टर साहब और आपकी टीम का भी कि जिन्होंने इसमें हमें ओवरकम किया इस डिज़ीज़ के हवाले से।